दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक बार ग्रो कलेक्शन में। हम आपके लिए लेकर आए हैं दो क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड्स। ठीक है, और दोनों में आईसी 7498 है, 7498 100+100, और एक ये वाला है 400 120+120। हम आपको दोनों दिखाने वाले हैं, तो हम दिखाते हैं आपको 120+120 वाला। ये देखो फुली इम्पोर्टेड है 7498, ये देखो सर। ठीक है, इसमें एक्स्ट्रा गेन भी है, वॉल्यूम, और ये और ऑक्स भी है इसके अंदर। ठीक है, इनपुट भी दे सकते हो ऑक्स के अंदर। ठीक है, ये इनपुट देखो, और ये इसकी आउटपुट, ये इसकी आउटपुट, और ये बीच में है अडेप्टर सप्लाई 12 to 24 वोल्ट। ठीक है, अब हम दिखाते हैं आपको 100+100। यह है अपना 100+100। ये भी 7498 है, इसके अंदर भी आईसी, ये देख सकते हैं आप, फुल इम्पोर्टेड बोर्ड है। ये भी इसकी इनपुट है, और ये इसकी सप्लाई, और ये दोनों राइट लेफ्ट 100+100 200 वाट स्टीरियो। तो दोस्तों हम आपको अब इन दोनों बोर्डों की टेस्टिंग दिखाने वाले हैं। ठीक है, क्या कह रहा मुझे मारेगा, गैल के मोर बना देंगे साढ़े। वो तेरा